देख सकते हैं आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Realme X7 Max का। अभी हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं Realme X7 Max 5G। अभी आया है, देखते हैं खोल के। अरे खुलना, यो देख सकते हैं फ्लिपकार्ट का बॉक्स है, पर खुलने को इतना टाइम ले रहा है तो क्या ही करें। हाँ, खुल गया। देख सकते हैं Realme X7 Max। देख सकते हैं Realme X7 Max है, इसमें डायमंड सिटी 1200 5G प्रोसेसर है, 120 हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, 50 वोल्ट का सुपर डार्क चार्जर है। देखते हैं कितने मिनट में फ़ोन भी चार्ज होता है। और सोनी का 64 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा सेटअप है। और ये रैम मैक्स है, 12 GB और 256 GB रैम है। देख सकते हैं। अभी इसको खोलते हैं अपन, देखते क्या क्या निकलता है। तो आपको बहुत फीचर्स दिखते हैं। ये एज लाइट है जो आपको रख सकते हैं, जब ये नोटिफिकेशन आएगा तो कुछ ऐसा दिखेगा, देख सकते हैं।
ये ब्लू कलर है, ओशन ब्लू, एमरॉन ऑरेंज है, अरे नियॉन पर्पल है। मेरे को तो नियॉन पर्पल बेस्ट लगा, वो रखता हूँ मैं। देख सकते हो कुछ ऐसा दिखता है। इसमें आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हो। इधर मोर पे क्लिक करके और आते हैं इन सोर्स पे, जैसा आपको फॉन्ट साइज से बड़ा छोटा कर लेने का। और इधर से पूरा कलर भी चेंज होता है, देख सकते हैं। मैं इसे डिफ़ॉल्ट ही रखूँगा अभी। ये ऐप लेआउट है, ये फिंगरप्रिंट है, एनिमेशन है, देख सकते हैं। ये सब है। और ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ये सब दिखाता है। जिससे अभी ये होगा, अप्लाई करता है, एक गया, देखिए ऐसा दिखेगा। देखिए ऐसा दिखेगा ये। ऐसे में बहुत है। देखिए इसमें कलर भी आप चेंज कर सकते हो, फॉन्ट का जो चाहिए आपको वो रख सकते हो, देख सकते हो। मैं अभी इसे बंद कर दूंगा, दिखाते हैं। अभी फिर से मैं पूरा फ़ोन सेटअप कर लेता हूँ और मैं फिर आपको मिलता हूँ। चालू किया। इसमें आपको एंड्रॉयड 11 देखने को मिलता है, देख सकते हैं। 11 है एंड्रॉयड। और इसमें बैटरी है 4500 है कुछ बैटरी लाइफ, देख सकते हैं। मैंने पूरा फ़ोन तो सेटअप कर लिया है। यही था Realme X7 Max का अनबॉक्सिंग। अभी इसका स्पीड टेस्ट बाद में लेके आएंगे। चलो बाय। सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, इससे आपका सपोर्ट मिलता है।